Well, all eyes on the battle for Maharashtra and Haryana. Of course, the campaigning is set to end in fact by today, and the Prime Minister is speaking at a campaign rally. Let's quickly go and listen to him. लेकिन यात्री इतनी बड़ी मात्रा में जाते हैं कि गरीब से गरीब को वहां रोजी रोटी मिलती है। भाइयों बहनों, जब यहां यात्री लाखों की तादाद में आ जाए, मुझे बताइए, यहां के नौजवान को, इस पूरे जिले के नौजवान को, अगल बगल में सोलापुर हो, नागपुर हो, इस पूरे क्षेत्र के नौजवान को रोजी रोटी कमाने के लिए बाहर जाना पड़ेगा क्या? अरे जवाब तो दो, जाना पड़ेगा क्या? ये टूरिज्म, ये तीर्थ यात्रा, ये ऐसा क्षेत्र है कि कम से कम पूंजी से ज्यादा कमाई होगी। तीर्थ क्षेत्र में फूल बेचने वाला भी कमाता है कि नहीं कमाता है? फल बेचने वाला कमाता है? जरा जवाब तो दो, कमाता है? प्रसाद बेचने वाला कमाता है? खिलौने बेचने वाला कमाता है? माता की फोटो बेचने वाला कमाता है? ऑटो रिक्शा वाला कमाता है? चना मुरमुरे बेचने वाला कमाता है? चाय बेचने वाला कमाता है? कमाता है नहीं कमाता है? गरीब से गरीब व्यक्ति, उसको रोजगार मिलता है। भाइयों बहनों, आज पूरे विश्व में टूरिज्म के लिए इतना बड़ा आकर्षण बना हुआ है, यात्रा के लिए इतना आकर्षण बना हुआ है, और भारत में तो हर बेटा अपने मां बाप को तीर्थ यात्रा कराना चाहता है। अगर तुलजापुर में मां भवानी के चरणों में देश के कोने कोने से लाखों लोग, उनके आने की सुविधा हो जाए, तो यहां की आर्थिक स्थिति बदल जाएगी नहीं बदल जाएगी? यहां के लोग सुखी होंगे नहीं होंगे? फिर कभी यहां के किसान को आत्महत्या करनी पड़ेगी क्या? यहां के नौजवान को रोजगार के लिए भटकना पड़ेगा क्या? यहां के नौजवान गांव खाली करके शहरों में भागना पड़ेगा क्या? भाइयों बहनों, अगर देश का विकास करना है तो जिस क्षेत्र की ताकत है, जहां पर विकास की संभावनाएं हैं, उन पर जितना बल देंगे उतना सरलता से विकास होता है। इसलिए मेरे भाइयों बहनों, मैं आपसे आग्रह करने आया हूं कि बाकी सभी बातों को छोड़ो। जातिवाद, प्रांतवाद, भाई भतीजावाद, बेटी दामादवाद, सब कुछ छोड़ो। चाचा भतीजा को छोड़ो। अब एक ही रास्ता चुनो, वो रास्ता है विकास। हमारी सारी समस्याओं का समाधान विकास है। अगर हमने विकास का रास्ता चुन लिया होता आजादी के बाद, आज दुनिया में यह देश नंबर 1 होता। भाइयों, नंबर 1। 50 साल में हम कहां से कहां पहुंच जाते भाइयों, लेकिन हम तो जहां थे
वहां से पीछे चले गए। आइए भाई, आजादी के बाद छोटे छोटे लोगों को, पिछड़ों को, गरीबों को, दलितों को, आदिवासियों को, वंचितों को विकास का लाभ ज्यादा मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए था? मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए? मुझे बताइए, ये महाराष्ट्र में क्या धनकर समाज की शक्ति का उपयोग विकास में हुआ है? कोली समाज के विकास का लाभ मिला है? भाइयों बहनों, ऐसे तो सैकड़ों छोटे छोटे समाज हैं जिनको अगर अवसर मिले तो अपनी मेहनत से पसीना बहा करके वो अपनी भी जिंदगी बदल सकते हैं और हिंदुस्तान का भी चेहरा बदल सकते हैं। और इसलिए भाइयों बहनों, समाज के छोटे तबके के लोग जो वंचित रह गए हैं, पीछे रह गए हैं, उनका कल्याण करने के लिए आप सबने मुझे दिल्ली में बिठाया है। भाइयों बहनों, मैं भी आप ही के बीच में पैदा हुआ, आप में से आया हूं। मैं किसी प्रधानमंत्री के घर में पैदा नहीं हुआ, मैं किसी मुख्यमंत्री के घर में नहीं पैदा हुआ, मेरे चाचा कोई मंत्री नहीं थे, मेरे मामा मंत्री नहीं थे। मैं आप ही के जैसा एक सामान्य सा चाय देखते देखते आज आपके पास पहुंचा। और इसलिए मेरे दिल में आप लोगों के लिए कुछ कर गुजरने की तमन्ना है। गरीबों के लिए, पीड़ितों के लिए, शोषितों के लिए, वंचितों के लिए कुछ करना ताकि उनकी जिंदगी में बदलाव आए, ये सपने लेकर के मैं आपके पास आया। भाइयों बहनों, 15 साल हो गए, 15 साल इन सरकारों ने आपको क्या दिया मुझे बताइए। ये कांग्रेस एनसीपी ने आपको क्या दिया मुझे बताइए। आपका भला हुआ, मुझे सबके सब जवाब दो। आपका भला हुआ, किसानों का भला हुआ, जवानों का भला हुआ, माताओं बहनों का भला हुआ, गांव का भला हुआ, शहर का भला हुआ, तो फिर उनको रहने क्यों देते हो?